अगर तुम्हारे पास भी इस तरह का पुराना कार का हॉर्न है और तुम उसको फेंकने वाले थे जस्ट बाई थिंकिंग कि ये खराब हो गया, तो बोल दो ये इतने आसानी से खराब नहीं होता, इसको तुम घर पे ही ठीक कर सकते हो। जैसे कि मेरे पास ये पुराना चार पड़ा हुआ है, अभी काम नहीं करता, लेकिन ये तुम ठीक कर सकते हो। तो इसका ना मैं तुम्हें कुछ सोल्यूशन बता रहा हूँ। सबसे पहला सोल्यूशन तो ये है, अगर मान लो बहुत पुराना हो जाए ना, तो कई बार क्या होता है, उसकी जो पिन होती है ना, वहाँ पे कार्बन जमा हो जाती है, जिसकी वजह से करंट पास नहीं होता। तो तुम क्या करना है, इसको अच्छे से क्लीन कर सकते हो। सेकंड तुम ये कर सकते हो, इसमें ना एक नट लगा रहता है, देखा ना ये वाला नट। तो क्या होता है, कई बार वो नट निकल जाता है, जैसे कि इस वाला भी देख सकते हो ये नट नहीं है, यहाँ पे भी देख सकते हो ये नट नहीं है, ये निकल गया, तो इस वजह से वो काम नहीं करता। तो तुम क्या कर सकते हो, एक यहाँ पे नट इसमें होने वाला नट को लगा के उसको एडजस्ट करके भी इसको यूज कर सकते हो। या फिर कई बार क्या होता है, इसकी अंदर का जो कॉयल है ना वो अच्छे से नहीं लगता, तो तुम ऊपर का जो मतलब ये प्लेट है उसको थोड़ा सा से दबा सकते हो, मतलब धीरे से दबाना, ज़्यादा भी जोर से भी नहीं, लेकिन उसको दबा देना, तो अंदर की जो प्लेट है वो कनेक्ट हो जाता है, क्योंकि इसके अंदर एक बेसिकली कॉयल ही होता है। तो बस इन सब चीज़ों को करके ना तुम इसको रिपेयर कर सकते हो, क्योंकि इतनी आसानी से खराब नहीं होता। सो अभी अगर मैं इसको 12 वोल्ट बैटरी के साथ कनेक्ट करूँ, देख सकते हो कि साउंड नहीं है, है ना, ये खराब हो चुका है। तो इसकी जो नट को मैं थोड़ा एडजस्ट करता हूँ,